إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم
الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له إن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم زيننا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين بعد حمد الصلاة کے لائق صد احترام قابل صد اکرام عالی وقار مشاہدین اور مشاہدات سامعین اور سامعات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج ہمارا موضوع سخن ہے کیا ایمان میں کمی بیشی ہو سکتی ہے یا نہیں اس تعلق سے ہمارے دو لیکچر ہو چکے ہیں یہ اس سلسلے کی تیسری کڑی ہے یا تیسرا لیکچر ہے گزشتہ درس میں ایمان میں کمی بیشی کا جو مسئلہ ہے قرآن کی روشنی میں چھ قرآنی آیتیں آپ کے سامنے پیش کی گئی تھیں اس مسئلے پر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب الایمان کے آغاز میں بحث کی ہے اور وہاں امام بخاری نے کہا رحمۃ اللہ علیہ الایمان قول وعمل یزید وینقص یہ دعویٰ تھا امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا اس دعوے کو دلیل کے ذریعے ثابت کرنے کے لیے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب الایمان کے مقدمے میں 8 آیتوں کا تذکرہ کیا اور ان آیتوں کے ذریعے سے اور صحیح بخاری میں 2 باب امام بخاری نے مخصوص اسی مسئلے کے لیے قائم کیے ایک باب زیادت الایمان و نقصانی اس میں قرآن مجید کی 3 آیتیں پیش کیا ہے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اور 2 حدیثیں اور ایک باب تفاضل اہل ایمان فی الاعمال اعمال میں کمی بیشی اہل ایمان کا اعمال میں کمی بیشی اہل ایمان کا اعمال کے لحاظ سے ایک دوسرے سے افضل ہونا یا ایک دوسرے سے بڑھ جانا یہ عین ممکن ہے یہ بتانے کے لیے باب قائم کیا اس میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے حسب عادت کوئی قرآنی آیت نہیں پیش کی دلیل کے طور پر ایسا بہت کم ہوتا ہے صرف 2 حدیثیں پیش کی ہیں کہ 4 حدیثیں ہم نے گزشتہ 2 درسوں میں آپ کے سامنے پیش کی تھیں لیکن ان کے فوائد نہیں بیان کیے تھے اس کے فوائد آئندہ درست میں جب ہم احادیث کی روشنی میں ایمان کی کمی بیشی کے مسئلے کو سمجھنے کی کوشش کریں گے تو اس وقت سارے احادیث امام بخاری میں صحیح بخاری میں جو حدیثیں لائے ہیں اس کے علاوہ دیگر محدثین نے اس مسئلے پر جو ابواب قائم کیے ہیں احادیث پیش کیے ہیں تو میں نے آپ کے سامنے فضیلت الشیخ ڈاکٹر عبدالرزاق بن عبدالمحسن حمد العباد البدر کی ایک مائناس کتاب زیادت الایمان و نقصانی وحکم الاستثناء فی اس سلسلے میں انہوں نے قرآن مجید سے 12 قسم کے دلائل ذکر فرمائے ہم نے صرف پہلی قسم کا تذکرہ آپ کے سامنے پیش کیا تھا آج کے درس میں دوسری ایمان میں کمی بیشی کے دلائل کی دوسری قسم کا تذکرہ آپ کے سامنے کرتے ہیں اس سلسلے میں اللہ رب العزت والجلال کا سورہ مائدہ کے آیت نمبر 3 میں دین اسلام کی تکمیل کی خبر دینا
यह आयत तवील है, लेकिन इस आयत का वो हिस्सा जो हमारे दर से मुतालिक है, अल्योम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रदीतु लकुम अल इस्लाम दीना, आज के दिन मैंने तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन मुकम्मल कर दिया है और मैंने अपनी नेमत तुम पर इतना में नेमत कर दी है तुम पर और तुम्हारे लिए दीन इस्लाम को पसंद किया है। इस आयत का यह हिस्सा ईमान में कमी बेशी के दलाइल में से एक निहायत वादे और अहम तरीन दलील। इस आयत में ईमान के कामिल होने की पूरी सराहत है। कामिल चीज के किसी हिस्से को तर्क कर देने से उसमें नस पैदा होता है। जब नस साबित हुआ तो जो चीज कम हो सकती है उसमें ज्यादती और इजाफा भी मुमकिन है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने इसकी मजीद वजाहत करते हुए वो कहते हैं कि जब कमाल में से कोई चीज बाकी रह जाए तो उसको कमी कहा जाता है। यह आयत ईमान की कमी बेशी के मुतालिक एक जबरदस्त दलील की हैसियत रखती है, क्योंकि ये उस दिन नाजिल हुई जब दीन इस्लाम के फराइज और सुनन मुकम्मल हो चुके थे। वो हज्जतुल विदा का मौका था, अरफात में सारे सहाबे किराम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ वुकूफ फरमा रहे थे। अब दीन का कमाल इस सूरत में हासिल होगा कि पूरी शरीयत पर अमल किया जाए, जैसा कि अल्लाह ताला ने फरमाया या अय्युहल लदीना आमनू उदखुलु फिस्सिल्मि काफ्फा, ऐ अहले ऐ मोमिनो इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ, कि सारे इस्लाम पर अमल करो। अगर जुमला अहकाम व शराए पर इस्लाम अमल करने में कोताही होगी तो यकीनन ईमान नाकिस रहेगा और जो उनकी हिफाजत करेगा उसका ईमान मुकम्मल होगा। इमाम बुखारी के मौकिफ की वजाहत करते हुए अल्लामा आइनी रहमतुल्लाह अलैह ने सही बुखारी की एक शरह लिखी है अमदतुल कारी, उसमें एक बार जिक्र की। ईमान में कमी बेशी के दलाइल की तीसरी किस्म है ऐसी आयात जिनमें अल हुदा यानी हिदायत और रहनुमाई की ज्यादती और इजाफे की सराहत पाई जाती है। मुहद्दिसीन ने मुफस्सिरीन ने ऐसी आयात जिनमें हिदायत की ज्यादती का जिक्र है तो उसको नूरे ईमान और हिदायत और रहनुमाई या नूरे ईमान से तफसीर की है। अलहुदा से मुराद नूर ईमान है या ईमान में ज्यादती और तरक्की है, तो इस सिलसिले में और उसके दलील क्या है तो मैं दलील भी आपके सामने पेश करूंगा। पहले ऐसी तीन मकामात जिसमें हिदायत में ज्यादती का जिक्र है तो उनमें से पहला मकाम है सूरह कहफ की आयत नंबर 13। अस्हाबे कहफ का वाकया बयान करते हुए अल्लाह ताला फरमाते हैं, रब्बुल आलमीन का फरमान आलीशान है, नहनु नक़ुस्सु अलैका नबअहुम बिल हक इन्नहुम फितयतुन आमनू बिरब्बिहिम व ज़िदनाहुम हुदा, हम उनका सही वाकया आपके सामने बयान कर रहे हैं। वो चंद नौजवान थे, इन्नहुम फितयतुन आमनू बिरब्बिहिम, जो अपने रब पर ईमान लाए थे, व ज़िदनाहुम हुदा, हमने उनको हिदायत में तरक्की बख्शी थी। तो इस आयत में हिदायत से मुराद ईमान के हिदायत से मुराद ईमान है, क्योंकि इससे पहले ईमान का जिक्र है, इन्नहुम आमनू बिरब्बिहिम, या फिर हिदायत अपने इस्तेलाही माने में है यानी ऐसी रहनुमाई जो आदमी को अल्लाह तक पहुंचाए, अल्लाह की जन्नत तक पहुंचाए, उसके अपनी मंजिल मकसूद तक पहुंचाए, ऐसी हिदायत ईमान के बगैर मुमकिन नहीं है। वो ज़िदना हम हुदा, ये ऐसी हिदायत है जो लाजिम ईमान को लाजिम है, तो ईमान के बगैर ऐसी रहनुमाई हो ही नहीं सकती। ये बात भी अल्लामा आइनी रहमतुल्लाह अलैह ने सही बुखारी की शरह उमदतुल कारी में बयान की है। फजीलत शेख डॉक्टर अब्दुल्ला बिन अब्दुल हमीद अल अज़हरी कहते हैं कि यह आयत इस बात का बयीन सबूत है कि ईमान में इजाफा होता है और ये मुसल्लम उसूल है कि जिस चीज में इजाफा होता है उसमें कमी हो सकती है। तो इस आयत से भी मालूम हुआ
कि ईमान में कमी पेशी हो सकती है। शारे बुखारी हिदायत उल्कारे जिनका जिन्होंने सही बुखारी की शरह की है, फजीलत शेख अबू मोहम्मद अब्दुल सत्तार अल हम्माद कहते हैं कि इस आयत करीमा से भी इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह का मौकिफ दुरुस्त साबित होता है मुर्जिया के खिलाफ और दीगर अकीदा ईमान और अकीदे के बाब में जो फिरके गुमराह हुए उनके बरखिलाफ इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह का मौकिफ दुरुस्त साबित होता है कि ईमान में कमी बेशी मुमकिन है, क्योंकि अस्हाबे कहफ के ईमान के बाद अल्लाह ताला ने उनकी रहनुमाई या नूर ईमान में इजाफे का जिक्र फरमाया। हिदायत और रहनुमाई से ईमान या नूर ईमान ही मुराद है, इस बात की क्या दलील है? मुफस्सिरीन ने इस आयत की तफसीर में यही बात की है और एक आयत दूसरी आयत की तफसीर बयान करती है। कुरान मजीद की बाज़ आयतों की तफसीर दूसरी आयतों से होती है। सूरह बकरा में अल्लाह ताला के फरमाने वाली शान है, فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا। अगर यह उससे पहले अहले किताब का तज़किरा है यहूद और नसारा का, और इस आयत में अल्लाह ताला ने फरमाया अगर वो लोग ऐ सहाबा अल्लाह के नबी के सहाबा जानिसा सहाबा जैसे तुमने ईमान लाया है अल्लाह की ज़ात पर, अल्लाह के फरिश्तों पर, अल्लाह के अल्लाह की किताबों पर, अल्लाह के नबियों और रसूलों पर, आखिरत के दिन पर, तकदीर के अच्छे बुरे फैसलों पर तुमने ईमान लाया है, तुम्हारा ईमान जैसे बगैर किसी तहरीफ के, बगैर किसी तशबीह के, बगैर किसी तातील के, बगैर किसी तमसील के अल्लाह की ज़ात को तुम मुनफरिद समझते हो, उसके असमा और सिफात और उसकी बुलंद वाला सिफात में कभी किसी की तरह की तावील नहीं करते, वैसा ईमान अगर ये अहले किताब लाते हैं तो उनका ईमान मकबूल है वरना नहीं। बहरहाल किसी एक नबी को मानना दूसरे नबियों को ना मानना या किसी एक आसमानी किताब को तस्लीम करना दूसरी किताबों को का इनकार करना या अंबिया के दरमियान तफरीक करना है, इस्लाम ने इसको जायज नहीं रखा। अब कुरान मजीद के नाजिल होने के बाद सारी पिछली किताबों में लिखी बातों पर अमल नहीं किया जाएगा क्योंकि वो मनसूख हो गई हैं, तहरीफ शुदा हैं, अब वो अपनी इस्तिनादी हकीकत खो चुकी हैं। कुरान मजीद ने उन सब को मनसूख कर दिया है, कैंसिल कर दिया है। मतलब उनके अंदर जो अहकाम हैं वो अगर कुरान मजीद से मुताबकत रखते भी हैं तो कुरान मजीद असल की हैसियत रखेगा। तो सहाबा किराम भी इसी तरीके पर ईमान लाए थे। सहाबा किराम की मिसाल देते हुए कहा जा रहा है ऐ सहाबा अगर अहले किताब इस तरह ईमान लाए जैसे तुमने ईमान लाया है तो यकीनन उनको भी हिदायत मिलेगी, ईमान नसीब होगा। अगर ऐसा वो ईमान नहीं लाते जैसे तुमने ईमान लाया है तो फिर उनको हिदायत नहीं मिल सकती। साहिब दावतुल कुरान तफसीर में एक बड़ी शानदार किताब है दावतुल कुरान, वो कहते हैं कि कई आइम्मा ने इस आयत से ये इस्तिदलाल किया है जिसमें इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह से फहरिस्त हैं कि ईमान ज्यादा भी होता है और कम भी होता है, और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने किताबुल ईमान के मुकदमे में मैंने अपने हर दर्स में इसका तज़किरा किया है कि आठ आयतें और बहुत सारी सही अहादीस से इस मसले को साबित किया है। इतनी वाज़े आयात जो सराहत के साथ दलालत कर रही हैं कि ईमान में इजाफा होता है, अहादीस को पढ़ने के बावजूद भी आज हमारे उम्मत मुस्लिमा में ऐसे बहुत सारे हजरात इस मसले में इस बात पर अड़े हुए हैं, इसरार कर रहे हैं कि असल में सबका ईमान बराबर है और सारे मुसलमान तौहीद और ईमान में बराबर बराबर हैं, वो न कम होता है न बढ़ता है। और ये भी कहते हैं कि हमारा अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु का ईमान, जिब्रील अमीन का ईमान, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ईमान सब बराबर है। अल्लाह ताला उन्हें अपने नबी की बात पर आमनना समिअना अताना व इत्तबाना कहने की तौफीक अता फरमाए। दीनी भाइयों इस्लामी माँ बहनों अल्लाह आप सबको खुश रखे। इस सिलसिले में
हिदायत में ज्यादती से मुराद ईमान में ज्यादती है। सूरह मरियम की आयत नंबर 76 भी है, वयज़ीदुल्लाहु अल्लज़ीना इहतदौ हुदन, जो लोग राह रास्त इख्तियार करते हैं अल्लाह ताला उनको रास्त रवि में तरक्की अता फरमाता है। और उससे पहले जो आयत है, कुल قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا۔ یہ آیت نمبر پہلی جو آیت تھی ویزید اللہ الذین اہتدوا ہدا، یہ آیت نمبر 76 ہے۔ اس سے پہلے 75 جو آیت ہے یہ اس کے مقابلے میں ہے۔ इस तरह अल्लाह ताला हिदायत पर जलालत को तरजीह देने वालों की रस्सी दराज करता है। जो लोग नहीं चाहते कि वो हिदायत के रास्ते पर आए, गुमराही के रास्ते पर अड़े रहना चाहते हैं, तो उसी तरह हिदायत का रास्ता इख्तियार करने वालों की अल्लाह ताला उनकी हिदायत में बराबर इजाफा और तरक्की अता करता है। यहाँ पर भी हिदायत से मुराद नूर ईमानी, जिसकी बदौलत अहले ईमान को हर आजमाइश के मौके पर अल्लाह ताला सही फैसले करने, सही रास्ता इख्तियार करने की तौफीक अता फरमाते हैं। शारे बुखारी अबू मोहम्मद अब्दुस्सत्तार रहमान कहते हैं कि इस आयत में भी नूर ईमान में मुसलसल इजाफे का जिक्र है, जिसे इमाम बुखारी साबित करना चाहते हैं। ये आयत भी इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के मौकफ को दुरुस्त साबित करती है कि ईमान में कमी पेशी मुमकिन है। इस सिलसिले में और भी बहुत सारी आयतें हैं। इन आयतों के ताल्लुक से फजीलत शेख अब्दुल मोहसिन तुर्की, जो किसी ज़माने में राबिता इस्लामी के जनरल सेक्रेटरी भी थे सऊदी अरब में, वो कहते हैं कि इस आयत का मतलब यह है कि जिन लोगों ने इत्तबा हक की राह इख्तियार की तो अल्लाह ताला उन्हें हिदायत यानी ईमान में मजीद तरक्की देगा और उसकी बदौलत उनकी हिदायत को और पुख्ता कर देगा और उन्हें तक्वे की भी अल्लाह ताला तौफीक अता फरमाएगा। तो बहरकैफ इन तमाम आयतों से बात वाज़ेह हो गई, जिन लोगों का नूर फितरत बुझा नहीं होता है बल्कि उन्होंने इसे ईमान के रोशनी से महफूज अपने सीने में महफूज रखे हुए होते हैं, अल्लाह ताला उन्हें अपने नबी की मोहब्बत से उनके नूर में इजाफा फरमाते हैं। जब वो अल्लाह के नबी से अल्लाह से मोहब्बत करते हैं और मजीद अल्लाह ताला उनकी इस्तेदाद और तलब के अतबार से उनमें तकवा में उनके तकवे में बरकत अता फरमाते हैं। और जो लोग अपने अंदर निफाक की परवरिश करते रहते हैं तो उनसे वो नूर ईमान भी छिन जाता है जो उन्हें बख्शा जाता है। शुरू में कलिमा जब पढ़ते हैं तो एक हल्की सी रोशनी उनको भी मिलती है, लेकिन ये बदनसीब मुनाफिकीन अल्लाह की मजलिस अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिसों में भी बैठते थे लेकिन ये अपना वक्त जाया करके उठते थे। इसके बरक्स अहले ईमान इस मजलिस से इल्म और इरफान का एक नया खजाना लेके पलटते थे, उनके ईमान में तरक्की होती थी। इन आयतों से भी इमाम बुखारी यही साबित करना चाहते हैं कि ईमान में इजाफा मुमकिन है और होता है। इसी तरीके से चौथी दलील, हुम लिल कुफ्र यौमैदिन अक़रब मिन्हुम लिल ईमान, आले इमरान की सूरह आले इमरान की आयत नंबर 67 में 67 में यह आयत जंगे उहद के मौके पर नाज़िल हुई थी। मुनाफिकों ने रास्ते ही से एक बड़ी तादाद को जंग के मैदान में जाने से पहले ही लेकर वापस हो गया था। मुनाफिकीन का सरदार अब्दुल्लाह बिन उबई, उनसे जब कहा जाता कि चलो हमारे साथ जंग में शरीक हो जाओ, मुशरिकों का हम सब मिलकर दिफा करेंगे, कहते लो कुन्ना नअलमु क़ितालन लतबअनाकुम, हमें तो लड़ना जंग करना आता नहीं और तुम लोग जो लड़ने जा रहे हो तादाद में बहुत कम हो तुम लोग, और मुशरिकीन 3,000 की तादाद में आए और तुम अपने आप को मौत के मुंह में अपने आप को देने जा रहे हो, हम पागल नहीं है जो इस तरह के मौके में अपने आप को हलाकत में खुद से हलाकत में डाले, जाओ तुमको लड़ना है, हमको लड़ना नहीं आता। तो उबैर कैफ
इस आयत से भी इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, उन्होंने इस्तदलाल किया है कि इंसान के ईमान हालात हमेशा एक जैसे नहीं रहते बल्कि तब्दील होते रहते हैं, कभी वो कुफर से ज्यादा करीब होता है, कभी ईमान से ज्यादा करीब होता है। तो इस आयत से भी मालूम हुआ कि अमाल ईमान में शामिल और दाखिल है, और अमाल में कमी बेशी से ईमान में कमी बेशी होती है। ईमान में कमी बेशी की दलाइल की चौथी किस्म, इस सिलसिले में मुफस्सिरीन ने सिर्फ एक आयत का तज़किरा किया है, वो सूरह इसरा की आयत नंबर 109 है, وَيَخِرُّونَ لِلْأَذْقَانِ يَبْكُونَ وَيَزِيدُهُمْ خُشُوعًا। इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह इस आयत की तफसीर में कहते हैं, وَيَزِيدُهُمْ خُشُوعًا के माने हैं ऐ ईमानन व तस्लीमा, खुशू के माने ईमान और तस्लीम के हैं। तो ईमान और तस्लीम में इजाफा अल्लाह ताला ने उसका तज़किरा किया है। पांचवी दलील, पांचवी किस्म ईमान में कमी बेशी की जो दलाइल है, उसकी पांचवी किस्म यह है कि ऐसी आयत करीमा जिनमें अल्लाह रब्बुल इज्जत व जलाल ने अहदे ईमान के दरमियान फर्क मरातब और मकामात की खबर दी है। इन आयात में बराह रास्त या उनके मंतूक से, इन आयात में जो करीमात हैं उनसे ईमान की कमी बेशी या ज्यादती और नुकसान की सराहत तो नहीं है, लेकिन इन आयतों का जो मफहूम है उससे ईमान की कमी बेशी या ज्यादती और नुकसान का पता जरूर चलता है। कुरानी मजीद में ऐसी बहुत सी आयत हमें मिलती हैं जिनमें अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अहले ईमान के माबेन पाए जाने वाले तफादुल और फर्क मरातिब व मकामात की खबर दी। ऐसी बहुत सी आयतें हैं कुरानी मजीद में, यहाँ आपके सामने चंद एक आयतें आपके सामने पेश की जाती हैं। मिसाल के तौर पर सूरह निसा की आयत नंबर 95, ला यस्तविल काइदून मिनल मुमिनीन غير اول الضرر والمجاهدون في سبيل الله باموالهم وانفسهم فضل الله المجاهدين باموالهم وانفسهم على القاعدين درجه وكلا وعد الله الحسنى وفضل الله المجاهدين على القاعدين اجرا عظيما। जो लोग बगैर किसी माजूरी के बैठे रहे जहाद में शामिल ना हो, उनके पास कोई उजर ना हो, और जो लोग अपनी जानों और अपने मालों से अल्लाह के राह में जिहाद करते हैं, उन दोनों की हैसियत बराबर नहीं हो सकती, उन दोनों के मकाम और मरातिब एक नहीं हो सकते। अल्लाह ने अपनी जानों अपने मालों से जिहाद करने वालों का अपनी जगह बैठे रहने वालों के मुकाबले में बहुत ज्यादा दर्जा रखा है। अगरचे हर एक को अल्लाह ताला ने अल हुस्ना ये सिफत है जन्नत की, यानी भलाई खैर भलाई का वादा कर रखा है, तो भलाई से मुराद हुस्ना से मुराद जन्नत है। ताहम अपने जगह बैठे रहने वालों के मुकाबले में जहाद करने वालों का अल्लाह के यहाँ बहुत बड़ा अजर है, उनके लिए अल्लाह के यहाँ बहुत बड़े दर्जे भी हैं, मगफिरत भी है, रहमत भी है, और बहुत बख्शने वाला और रहम करने वाला भी। तो इस आयत का शान नज़ूल यह है कि जब यह आयत नाजिल हुई कि मुजाहिदीन जो अल्लाह के रास्ते में जिहाद करते हैं, जो लोग जिहाद को नहीं जाते दोनों बराबर नहीं हो सकते। जिहाद करने वालों का अजर जो माल से जिहाद करते हैं, जान अल्लाह के अपने जानों का नजराना अल्लाह के रास्ते में पेश करते हैं, उनके लिए अल्लाह के पास बड़े मकामात हैं, बड़े अजर हैं, अल्लाह उनके लिए रहमतों की नवीद सुनाई अल्लाह ताला ने। और सही बुखारी में भी कई रिवायतें इस तरह की हैं जिसमें बताया गया है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वे तबूक से वापस हो रहे थे, जब मदीने के करीब आप पहुंचे, हजरत अनस इस हदीस के रावी हैं, हदीस नंबर 2839 सही बुखारी में किताब अल मगाज़ी में, बाब मन हबस अल उदु अल ग़ज़व, जो किसी मजबूरी की वजह से जिहाद में नहीं जा सका उसके ताल्लुक से पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन अक़वामन बिल मदीनति खल्फना, कुछ लोग हम तो जहाद में जाके वापस आ रहे हैं ग़ज़वे तबूक से, कुछ लोग मदीने में बैठे रहे, हमारे पीछे मदीने में रहे,
मा सलकना शिअबन वला वादियन इल्ला वहुम मअना फी। हम जहां कहीं भी चलते रहे, जाते रहे, जिहाद करते रहे, लड़ाई होती रही, गज़वे मारके पे मारके सर करते रहे, वो हमारे साथ साथ थे। हबसहुमुल उज़्र, मगर वो जिस्मानी तौर पर हमारे साथ नहीं थे, कल्ब कालब के साथ हमारे साथ, दिली तौर कल्बी तौर पर हमारे साथ थे। अल्लाह ताला ने उनको हमारे साथ अजर में शरीक रखा, क्यों? उनकी नीयत ये थी कि अल्लाह हमको भी सेहत देता, माल देता, सवारी देता और हमारे पास उज़्र ना होता तो हम भी ज़रूर जिहाद में शरीक करते। और सुनन नसाई के अलावा और बहुत सारी हदीस की किताबों में ये रिवायत भी है, इन्ना लिल जन्नति मिआत दरजा, जन्नत में 100 दर्जे हैं, बैन कुल्लि दरजतैन कमा बैन अस्समाई वल अर्द, हर दर्जे में और दर्जे के दरमियान आसमान और जमीन की जो मसाफत है 500 साल की, इतने बड़े दर्जात हैं जन्नत में। तो अअद्दहू अअद्दल्लाहु लिल मुजाहिदीन फी सबीली, ये 100 दर्जे जो इतनी वसी और अरीज हैं, ये किसके लिए अल्लाह ने तैयार किए हैं? अल्लाह के रास्ते में जान और माल से जिहाद करने वालों के लिए। वलौला नशक्का अलल मुमिनीन, अगर मैं मोमिनों पर मशक्कत डालने वाली बात न होती, वला अजिदु मा अहमिलु माले, सवारियों की कमी का मामला न होता, वला ततीबु अनफुसुहुम यतखल्लफू बादी, मेरे बाद माजूर लोग जिहाद से पीछे रहने में बड़ी तकलीफ महसूस करते, तो मा कअतु खल्फ सरियतिन, मैं भी किसी भी सरिये में किसी भी गज़वे से पीछे नहीं रहता। मेरी तमन्ना भी है कि मैं अल्लाह के रास्ते में शहीद होता, फिर मुझे जिंदा किया जाता, फिर मैं शहीद होता। तो सुनन नसाई की रिवायत है, शेख अल्बानी ने कहा है कि इसकी इसनाद हसन दर्जे की है। तो मालूम हुआ कि अल्लाह के रास्ते में जिहाद करने वाले, अपने जान और माल का नजराना पेश करने वालों का मकाम बहुत ऊंचा है, और जो लोग जिहाद में शरीक नहीं होते और उनके पास कोई उज़र नहीं है तो उनको वो मकामात नसीब नहीं होते। तो फ़र्क मरातिब जो इन अहादीस में और कुरान में, कुरान मजीद की इन आयतों में अल्लाह ताला ने जिक्र किया है, तो ये भी इस बात की दलील है कि ईमान में कमी बेशी होती है। इसी तरह की एक आयत सूरह हदीद की आयत नंबर 10 है, وَمَالَكُمْ أَلَّا تُنْفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لَا يَسْتَوِي مِنْكُمْ مَنْ أَنْفَقَ مِنْ قَبْلِ الْفَتْحِ وَقَاتَلَ أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير। तुम्हें क्या हो गया कि तुम अल्लाह के रास्ते में खर्च नहीं करते? दरअसल आसमान और जमीनों की मीरास का तन्हा मालिक अल्लाह ही है। तुम्हें से जिन लोगों ने फतेह मक्का से पहले फी सबीलिल्लाह खर्च किया और जिहाद और क़िताल किया, फतेह मक्का से पहले, वो फतेह मक्का के बाद ये काम करने वालों के बराबर नहीं हो सकते, दोनों बराबर नहीं हो सकते, बल्कि ये उन लोगों से बहुत बड़े दर्जे वाले हैं जिन्होंने फतह मक्का के बाद खैराती की, जिहाद किए। और हाँ, दोनों फरीकैन को सहाबा कराम में से जो दोनों फरीकैन हैं, फतेह मक्का से पहले जिहाद करने वाले अल्लाह के रास्ते में खर्च करने वाले और फतेह मक्का के बाद जिहाद करने वाले अल्लाह के रास्ते में खर्च करने वाले, दोनों को अल्लाह ताला ने कुल्लम वअदल्लाहु हुस्ना, दोनों को अल्लाह ताला ने जन्नत का वादा जरूर किया है। लेकिन दोनों के मकामात जन्नत में एक जैसे नहीं होंगे, दोनों के मरातिब जन्नत में एक जैसे नहीं होंगे, दोनों को मिलने वाले नेमतें जन्नत में एक जैसे नहीं होंगी, क्योंकि जो लोग तंगियों के मौके पर, मुश्किलात के मौके पर, परेशानियों के मौके पर, आफतों और बलाओं के मौके पर, इम्तहानात की भट्टी में बड़े संगीन किस्म के इम्तहानों और आजमाइशों से गुजरे, और जो आजमाइशों के वो मरहले जिन्होंने देखे नहीं, तो दोनों बराबर कैसे हो सकते हैं? इस तरह की और भी बहुत सारी आयतें सूरह तौबा की आयत नंबर 100 में, वल वसाबिकून अल अवलून मिनल मुहाजिरीन वल वल अंसार वल लदीन तबअहुम बिहसान रदियल्लाहु अनहुम व रदू अन व अअद्दल्लाहु लहुम जन्नातिन तजरी तहतहा अल अनहार खालिदीन फीहा अबदा zalikal fawzul azim। यहां जो मुहाजरीन और अंसार में साबित और मुकद्दम हैं, जिन्होंने पहले इस्लाम को कबूल किया, जितने लोगों ने इखलास के साथ उनकी पैरवी की और अहसन तरीके से उनकी इत्तबा की, अल्लाह उन सबसे राजी हुआ, वो सब अल्लाह से राजी हुआ।
अल्लाह ने उनके लिए ऐसे बागा तैयार करके रखे हैं जिनके नीचे नहरें जारी होंगे, जिनमें हमेशा रहेंगे, और ये बड़ी कामयाबी है। इसके अलावा सूरह हदीद की आयत नंबर 21 में भी साबिक इला मगफिरतिन मिन रब्बिकुम व जन्नतिन अर्दुहा कअर्दिस समा उइद्दत लिल्लज़ीन आमनु बिल्लाहि व रसूलिही ज़ालिका फ़ज़लुल्लाहि युतीहि मन यशा व अल्लाहु ज़ुल फ़ज़्लिल अज़ीम। ये पांच आयतें हुई। इन आयतों की तफसीर बयान करते हुए इब्न बत्ता रहमतुल्लाह अलैह, उनकी एक किताब है अल इबाना, अकीदे की बड़ी जबरदस्त किताब, इस आयत की तफसीर में वो कहते हैं कि इल्म व हिकमत और अक्ल व खिरत से आशना अहले इल्म इस बात से बखूबी वाकिफ हैं कि साबिक मसबूक से अफजल है, मतबू ताबे से अफजल है। मिसाल के तौर पर हम दुनिया में मिसाल के जरिए से समझने की कोशिश करते हैं। एक घोड़े की रेस चल रही है और उस रेस में बहुत सारे लोग हिस्सा लेते हैं। जिसका घोड़ा जीत गया, भले चंद सेकंडों से सही आगे निकल गया, एक कदम दो कदम एक कदम ही सही, तो वो यकीनन उसको पहला इनाम मिलेगा और सबसे बेहतरीन घोड़ा वो तसव्वुर किया जाएगा। तो ऐसे ही दीन और ईमान के मामले में भी जो सबकत करने वाले लोग सहाबे किराम में साबिकीन अवलीन हैं, महाजरीन हैं, अंसार हैं, जिन्होंने पहले पहल इस्लाम को कबूल किया, फतेह मक्का से पहले इस्लाम कबूल किया, तो वो यकीनन अल्लाह के दरबार में उनके मकामात और मरातिब बहुत बुलंद हैं। अच्छा, ये अहले ईमान के माबैन जो तफादुल और फर्क़े मरातिब और मकामात की बात चल रही है, ये किसी जिस्मानी नज़ाकत और खूबसूरती की बुनियाद पर अल्लाह ने कायम नहीं किया कि फला हसब और नसब और ऊँचे ख़ानदान का है, कुरैशी ख़ानदान का है, और फला बड़ा खूबसूरत है, उसके जिस्म पर बड़े शाही लिबास है। नहीं, माल दौलत की कसरत भी या लिबास की खूबसूरती की वजह से एक दूसरे पर बरतरी और फजीलत नहीं बख्शी गई, बल्कि अहले ईमान के दरमियान तफादुल और फर्क मरातिब और मकामात जो रखा गया है ईमान और यकीन की कुव्वत की बुनियाद पर, अमली मैदान में एक दूसरे से आगे बढ़ने की बुनियाद पर, मुसावात की बुनियाद पर ये तफादुल कायम किया गया है। अगर सबका ईमान एक जैसा होता तो एक दूसरे को पर तफादुल और फर्क मरातिब का सवाल ही कहां से पैदा होता। हजरत अबू बकर का ईमान और हजरत उमर का ईमान अगर एक जैसा होता तो हजरत अबू बकर हजरत उमर से अफजल कैसे करार पाते। तो उम्मत में सबसे अफजल हजरत अबू बकर सबसे अफजल हैं, उसके बाद सहाबा किराम में सबसे अफजल हजरत उमर हैं, उसके बाद हजरत उस्मान हैं, उसके बाद हजरत अली हैं, उसके बाद अशर मुबशरा, तो उसके बाद बदरी सहाबा हैं। तो ये पांच किस्म के दलाइल अभी तक आपने सुने। ईमान में कमी बेशी के दलाइल की छठी किस्म ऐसी है, ऐसी आयतें जिनमें अल्लाह रब्बुल इज्जत वल जलाल ने अहले जन्नत के दरमियान फर्क मरातिब और मकामात की खबर दी। यहां भी सराहत के साथ ये नहीं कहा जा रहा है कि इससे ईमान में कमी बेशी या ज्यादती या नुकसान हो, की सराहत तो नहीं, लेकिन इन आयतों के मफहूम से ये बात पता चलता है कि ईमान की कमी बेशी या ज्यादती या नुकसान का जरूर पता चलता है। बल्कि जन्नत में या अहले जन्नत के दरमियान जो फर्क मरातिब और मकामात होगा, जो फजीलत एक दूसरे को दी जाएगी, तो वो भी ईमान और यकीन की कुव्वत की बुनियाद पर, जिसको जन्नत के सारे दरवाजों से निदा लगाई जाएगी, वो हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हैं, जिनके बारे में सराहत के साथ प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अर्जु अन तकूना मिन्हुम, अबू बकर मुझे उम्मीद है कि तुम्हें जन्नत के सारे दरवाजों से बुलाया जाएगा। तो ये जो मकाम और मर्तबा सबको नसीब नहीं होगा, और सहाबा किराम के अहले ईमान की एक बड़ी जमात 70,000 फिर हर हजार के साथ मजीद 70,000 बगैर हिसाब किताब के जन्नत में जाएंगे। ये ईमान और तकवे की बुनियाद पर जिनकी नेकियां ज्यादा होंगी, जिनके गुनाह कम होंगे या बिल्कुल नहीं होंगे, तो ऐसे लोग होंगे। तो मेरे कह
सबका ईमान एक जैसा होता तो फिर एक दूसरे पर तबादल और फरके मरातिब का सवाल कहां से पैदा हो। बड़े अजीम शान मुहदीस हैं इब्ने हिब्बान रहमतुल्लाह अलैह, वो कहते हैं, एक मिसाल से वो समझाते हैं, जिस शख्स ने कलमे तौहीद पढ़कर अपनी जुबान से इकरार कर लिया तो उसने ईमान के सबसे बुलंद शबे को पा लिया। मन قال لا اله الا الله، ईमान के 70 के करीब शोबे हैं या 80 के करीब शोबे हैं, तो उसमें सबसे अफजल क्या है, और ला इलाहा इल्लल्लाह। और अगर उसे फुर्सत अमल मुयस्सर ना हो या अमल की मोहलत ना मिल सके, कलमा पढ़ लिया, नबी एक मिसाल में हदीस में एक ऐसे शख्स की सहाबी की मिलती है, आए ऊंट पे बैठे, अल्लाह के नबी से इस्लाम के बारे में पूछा, आपने उनको कलमा पढ़ाया, इस्लाम की मुख्तसर तालीमात के बारे में बताया, चंद कदम भी कह रहे मुझे वापस जल्दी जाना है, बीवी बच्चे सब छोड़ के आया हूँ, मवाशी वगैरह जाना है, ऊंट अभी चल कदम ही चला था, ऊंट का पैर एक बिल में घुसा धसा और ऊंट से गिरे, पैर एक मिसाला ने साहबा से कहा दौड़ो दौड़ो उसको जल्दी से उठाओ, गर्दन पे चोट आई टूट गई या चोट आई, बहरहाल उस शख्स की मौत हो गई। आपने फरमाया عمل قليلا واجر كثيرا، عمل تو اس کا بالکل مختصر سا ہے اور اس کو اجر بہت بڑا مل گیا، کلمہ پڑھنے کے بعد اس سے کوئی گناہ نہیں ہوا، اس لیے وہ جنتی ہے، تو بہرحال جنت میں تو جائے گا لیکن اس کا مقام اور مرتبہ اس شخص سے کم ہوگا جس نے کلمہ توحید کو پڑھ کر अपनी जुबान से इकरार करने के बाद एक अरसे दराज तक वो नेक अमल करता रहा, नमाजें रोजाना 5 वक्त की नमाजें, आगे पीछे पीछे की सुन्नतें, नवाफिल और क़ियामुल लैल, कुरान की तिलावत, सदका खैरात, मस्तियाने बहुत सी नेकियां करने का उसको कई साल जिंदा रहने का मौका मिला, तो क्या दोनों का मकाम एक जैसा होगा? नहीं होगा। तो मालूम हुआ कि ईमान की बुनियाद पर आमाल के इजाफे से ईमान में इजाफा होता है। इसी तरीके से मआरिज अल कबूल अकीदे की एक बड़ी जबरदस्त किताब है हाफिज हकमी रहमतुल्लाह अलैह की, वो कहते हैं कि जिस तरह अल्लाह ताला ने अहले ईमान के दरमियान इस दुनिया में जो कि दारुल अमर और दारुल तकलीफ है, ये दुनिया दारुल जजा नहीं है, आखिरत दारुल जजा है, ये दुनिया आखिरत की खेती है, जिस तरह के बीज हम यहाँ बोएंगे, फसल यहाँ लगाएंगे, वो फसल कहाँ काटी जाएगी? आखिरत में। तो ये दारुल अमल है, दारुल इब्तिला है, दारुल इम्तिहान है ये दुनिया, दारुल जजा या दारुल सवाब नहीं। अल्लाह ताला ने फर्क मरातिब और मकामात जो रखे हैं, तो शोरी ईमान और मारिफी यकीन की जो कुवत है इंसान के अंदर उसकी बुनियाद पर रखे, अमली मैदान में मुसाबकत की बुनियाद पर ये फर्क मरातिब काम किया गया है। और जन्नत में जाने के बाद भी अहले जन्नत के दरमियान जो फर्क मरातिब कायम किया जाएगा, वहाँ सबको सारे जन्नती एक कैटेगरी के नहीं होंगे, अंबिया सबसे ऊंचे मकाम में होंगे, सारे नबियों में मेरे और आपके नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम सबसे ऊंचा होगा, और जन्नत में जो अता की जाने वाली तमाम किस्म की नेमतें हैं उसमें भी फर्क के मरातिब रखा जाएगा। जन्नतें एक जैसी एक नहीं होंगी, कई जन्नतें जन्नत, इसीलिए बार बार कुरान में आप जो पढ़ते हैं तो जन्नत एक जन्नत को कहा जाता है, जन्नत का मतलब बहुत सारी जन्नतें, तो हर जन्नत के जो मकीन होंगे रहने वाले होंगे उनके जोड़े भी मुख्तलिफ होंगे, उन्हें पेश किए जाने वाले मेवे और फल भी अलग नौयत के होंगे, उनके लिबास बिछौने मसानिद गांव तक के वहाँ मिलने वाले हर नेमत हर किस्म के जन्नती के लिए मुख्तलिफ नौयत के होंगे, उनका हुस्न जमाल और नूर भी अलग नौयत का होगा, अल्लाह जल्ला जलालो से कुर्ब में भी उनके दरमियान तफादुल और फर्क मरातिब और मकामात का लिहाज रखा जाएगा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुर्ब
में भी फर्क के मराते रखा जाएगा। अल्लाह के नबी से सबसे ज्यादा करीब कौन लोग होंगे? अल्लाह के नबी की सुन्नत के सबसे ज्यादा इत्तबा करने वाले, फॉलो करने वाले होंगे, जो सबसे ज्यादा अल्लाह के नबी पर दरूद भेजने वाले होंगे, जो अखलाक में लोगों के साथ तामुलात में, अल्लाह के साथ अखलाक में लोगों के साथ तामुलात में सबसे ज्यादा अच्छे होंगे, वो अल्लाह के नबी से के मजलिसों के सबसे ज्यादा करीब होंगे। अल्लाह जल्ल जलालों के दीदार में भी उनके दरमियान तफादुल और फर्क मरातिब रखा जाएगा। अल्लाह ताला अपना दीदार कराने के लिए जब सारे लोगों की बैठकें होंगी तो नबियों के अलग मजलिस अलग उनके मकामात के हिसाब से तरतीब दी होगी उनकी मजलिसें, शुहदा की अलग, सालिहीन के अलग, सिद्दीकीन के अलग, तो अहले ईमान में दर्जा बदर्जा वहां पर भी फर्क मरातिब का लिहाज रखा जाएगा। इसका सही इल्म अल्लाह आलिम खबीर किसी को नहीं है, वो क्या मरातिब होंगे, क्या मकामात होंगे, क्या दर्जे होंगे। तो ये चीज बता रही है कि ईमान आदमी का जितना पावरफुल होगा, ताकतवर होगा, ज्यादा होगा, उसी हिसाब से उसको मकामात और दर्जा जन्नत में भी मिलेंगे। ईमान में कमी बेशी के कुरानी दलाइल की सातवीं किस्म सूरह बकरा की आयत नंबर 260, सूरह बकरा की आयत नंबर 260, अऊज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। इस आयत में अल्लाह ताला ने हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह के मुताबिक खबर दी है कि उन्होंने अल्लाह रब्बुल इज्जत से ईमान में तरक्की की तलब और फरमाइश की। وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَى। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब कहा कि ऐ मेरे रब मुझे दिखा दे, रब्बी अरिनी कैफ तुहयी अल-मौता, आप कैसे जिंदा करते हो, मुर्दों को कैसे जिंदा करते हो। अल्लाह ने फरमाया अवलम तुमिन, काला अवलम तुमिन, इब्राहिम तुम मेरे खलील हो, मेरे नबी हो, मेरे रसूल हो, तुमको यकीनी, तुमको मेरे कुदरत पर यकीन नहीं है। फौरन हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा आला बला, क्यों नहीं, यकीन तो मुझे बहुत है, वलाकिन लियतमईन कल्बी, मुझे जो यकीन है वो मैं उसको मजीद यकीन में उसको तब्दील करना चाहता हूँ। एक आदमी को इल्म की बुनियाद पर यकीन होता है, मिसाल के तौर पर यहां हमारे भाई अब्दुल रहमान बैठे हुए हैं, उनको दावा सेंटर का इल्म होने से पहले कोई बताया कि भाई जिद्दा में हय सलामा में एक दावा सेंटर है। सुनने के बाद उनको एक आदमी, सच्चे आदमी ने खबर दी तो उनको यकीन हो गया कि आदमी सच बोलता, कि भी इसने झूठ नहीं बोला, यकीनन हय सलामा में एक दावा सेंटर मौजूद है। और उनको एक दिन लाके उसने दिखा भी दिया, ये देखो उसकी ये बिल्डिंग है, उसकी ये क्लासें हैं, उसका ये स्टूडियो है, उसका ये इदारा है, सारा आंखों से उन्होंने देख लिया। पहले जो उनको इल्म हुआ था, यकीन हुआ था, वो इल्म की बुनियाद पर हुआ था, उसको इल्मुल यकीन कहते हैं, उसको क्या कहते हैं, इल्मुल यकीन। अब जो उनको दावा सेंटर में खुद आके अपने आंखों से उन्होंने देखा तो वो जो यकीन की कैफियत है वो आयनुल यकीन। इसी तरीके से एक आदमी के सामने हमने कहा कि शहद बड़ा मीठा होता है, उसने शहद को अपनी जिंदगी में कभी चखा नहीं था, और शहद की बोतल लाए, चमचा दिया, इसको खोले, खोल के आप चख लें, बिल्कुल मीठा है। चखने के बाद मैंने जब कहा कि शायद मीठा होता है तो उनको इल्मुल यकीन हो गया, क्योंकि उनको पता है कि ये शब्द झूठ नहीं बोलता, सच बोल रहा है। और जब शायद उनके सामने पेश किया गया, उन्होंने अपने हाथ से उसको जुबान से चख लिया, जायका चखने के बाद पता चला कि शायद मीठा होता है, तो ये आयनुल यकीन। इंसान अपनी जिंदगी पर किसी चीज को तजर्बा कर लेता है तो वो आयनुल यकीन बन जाता है।
तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम इल्मुल यकीन से ऐनुल यकीन की तरफ ईमान में तरक्की की दुआ कर रहे थे, अल्लाह से तलब कर रहे थे। तो अल्लाह ने उन्हें हुक्म दिया कि चार परिंदे पकड़ो, उन्हें अपने साथ मानूस कर लो, पहले तुम्हारे साथ वो दाना वगैरह देते रहो, फिर उनको ज़िबा करके चीर फाड़ करके टुकड़े करके चार पहाड़ों में उधर डाल के आ जाओ, फिर उनको बुला लो, वो दौड़ते तुम्हारे पास आ जाएंगे। और अल्लाह ने आखिर में कहा वअलम अन्नल्लाह अज़ीज़ुन हकीम, और तुम्हें इस बात का इल्म होना चाहिए इब्राहिम अलैहिस्सलाम, बेशक अल्लाह सब पर गालिब है, कामिल दर्जे हिकमत वाला है, कमाल हिकमत वाला है। तो उसके पास इतनी बड़ी कुदरत है कि वो जो चाहे कर सकता है। शारे बुखारी कहते हैं इस आयत का पस मंजर यह है कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से मुर्दों को जिंदा करके देखने की ख्वाहिश जाहिर की, तो अल्लाह ताला ने उनसे फरमाया कि तुम्हें यकीन नहीं है, अवलम तुमीन। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा क्यों नहीं, मैं इत्मीनान कल्ब चाहता हूँ, लियत्मिन्न कल्बी। तो कैफ तुहील मौता, सवाल क्या था हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का, ऐ अल्लाह आप मुर्दों को कैसे जिंदा करते हैं। तो कैफा अरबी जुबान में जब बोलते हैं तो ये सवाल कभी जात से मुतालिक होता है, कभी सिफात से मुतालिक होता है, मुर्दों को जिंदा करने की जो कैफियत है वो कैसे आप जिंदा करते हैं वो बताएं। या उस तो इसलिए हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को शायद अहया मौता के मुतालिक लोगों के दिमाग में बात ये ना आए कि तरद्दुद होगा, शक नहीं था। क्यों शक नहीं था, नबी थे अल्लाह के पास, उनके नबियों के पास फरिश्ते आते हैं, अल्लाह का पैगाम आता है, वही आती है। बस हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ये चाहते थे कि इल्मुल यकीन के बाद उनके ईमान को ऐनुल यकीन की कैफियत हासिल हो जाए। तो इससे भी मालूम हुआ कि यकीन के और ईमान के मदारिज हैं, दर्जात हैं। तो जो ईमान इल्मुल यकीन से हासिल होता है, वो ईमान ऐनुल यकीन के बाद बढ़ जाता है, उससे भी ज़्यादा ऊंचा मकाम ईमान का, यकीन का, हक्कुल यकीन होता है। मिसाल के तौर पर इस वक्त हम जन्नत के बारे में सुन रहे हैं, हमने अपनी आँखों से देखा नहीं है, जब देखेंगे तो ऐनुल यकीन की कैफियत हमारे दिलों में पैदा होगी। जब जन्नत में दाखिल होंगे, जन्नत की नेमतों को चखेंगे, तो फिर हक़ुल यकीन की कैफियत हमें नसीब होगी। बरकैफ इस आयत से भी मालूम हुआ कि ईमान में इजाफा होता है और मुमकिन है। ईमान में कमी बेशी के दलाइल कुरान की रोशनी में इस पे हमारी गुफ्तगू हो रही है, उसकी आठवीं किस्म यह है कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में अहले ईमान को हुक्म दिया है कि ऐ ईमान वालों ईमान ले आओ। सूरह निसा में अल्लाह का फरमान है या अय्युहल्लज़ीना आमनु, ऐ ईमान वालों आमिनु बिल्लाहि व रसूलिही वल किताबिल्लज़ी नज़ला अला रसूलिही वल किताबिल्लज़ी अंज़ला मिन क़ब्लु ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا। ईमान वालों को जब अल्लाह ताला खुद कह रहा है कि ऐ ईमान वालों, इसका मतलब है कि वो ईमान ला चुके हैं, फिर उनको ईमान लाने का हुक्म देने का क्या मतलब, यानी मजीद ईमान में तुम तरक्की करो, ऐसे अमाल अंजाम दो, ऐसे नेकियों के काम तुम करो, ऐसे नेकियों के काम तुम करो कि जो तुम्हारे ईमान को दुरुस्त करने का बायस हो। जैसे अमल के अंदर इखलास है, सच्चाई है, और नेक अमाल को तबाह करने वाले अमाल से अपने आप को बचाना है, रियाकारी से अपने अमल को बचाना है, तौबा और इस्तिग़फ़ार का एहतमाम करना है, तो इनसे
अमल में इजाफा हुआ तो ईमान में भी इजाफा होता है। मिसाल के तौर पर एक छोटी सी मिसाल से बात को समझने की कोशिश करते हैं। दो किस्म के आदमी हैं। अजान हुई, दोनों ने वजू किया, एक साथ मस्जिद में दाखिल हुए, एक ही साथ एक ही इमाम के पास इकामत होते ही एक ही सब में बाजू बाजू खड़े हैं। एक की नीयत यह है कि मैं अल्लाह रब्बुल इज्जत को खुश करूं, मेरे इस अमल से अल्लाह राजी हो जाए, मुझे जन्नत में दाखिले के परवाना अता फरमाया। दूसरा आदमी निकला है अजान के साथ नमाज में, पहले वक्त में आया है, पहले सब में खड़ा है, इमाम के पीछे खड़ा है, लेकिन उसकी नीयत है कि मेरा मुदीर देखेगा तो मुझे कहेगा कि बड़ा नमाजी, नमाज के बाद भी बड़ी लंबी लंबी सुन्नतें वो पढ़ रहा है, क्या दोनों के ईमान एक जैसा होगा? यकीनन नहीं। दोनों को एक जैसी जजा मिलेगी? यकीनन नहीं। मेरे भाइयों, तो मालूम हुआ कि आमाल में हमारे ईमान में शामिल और दाखिल हैं। आमाल में कमी बेशी से ईमान में भी कमी बेशी होती रहती है। ईमान में कमी बेशी की दलाइल की नौवीं किस्म सूरह फातिर में अल्लाह रब्बुल इज्जत का फरमान है। अल्लाह ताला ने इस सूरत की आयत नंबर 32 और 33 में अहले ईमान को तीन मुख्तलिफ ग्रोहों में तकसीम फरमाया। साल के तौर पर अल्लाह ताला फरमाते हैं, अऊज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम, ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير। हमने उस किताब के वारिस अपने ऐसे बंदे बनाए जिनको हमने चुन लिया है, फिर उनमें से कोई अपने आप पर जुल्म करने वाला है, मिन हम ज़ालिमुन लिनफ्सिही, और उनमें से कोई म्याना रहा है, व मिन हम मुक्तसिद, और व मिन हम साबिकुन बिल खैरात बिइज़्निल्लाह, उनमें से कुछ लोग नेकियों में आगे निकल जाने वाले। ज़ालिका हुवल फ़ज़्लुल कबीर, उम्मत मुस्लिमा में शामिल होना और अल्लाह की किताब का वारिस बनना एक बहुत बड़ा फजल। और इन सब के बारे में इस आयत में आप देखें, अल्लाह ताला ने उम्मत मुस्लिमा की तीन ग्रोहों में तकसीम किया है। कुछ वह हैं जो अपनी जानों पर जुल्म करने वाले, ज़ालिमुन लिनफ्स, उनकी तारीफ ये की गई है कि उनकी नेकियां गुनाहों के मुकाबले में कम, गुनाह ज्यादा हैं, नेकियां कम हैं। कुछ म्याना और दरमियानी चाल, जिनके नेक और बुरे अमाल तकरीबन बराबर है, नेकियों का पलड़ा भी बुराइयों का पलड़ा बराबर है। ज़ालिमुन लिनफ्स, उनका नेकियों का पलड़ा बोलो ऊपर है और गुनाहों का पलड़ा नीचे है, तो गुनाह ज्यादा है, नेकियां कम है। और तीसरा ग्रोह नेकियों के मैदान में बहुत बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेने वाला है, साबिकुन बिल खैरात, हर नेकी के काम में पेश आगे आगे रहने वाला है। ज़ालिकल फ़ज़्लुल कबीर, ज़ालिका हुवल फ़ज़्लुल कबीर, ये अल्लाह की किताबुल्लाह की विरासत, उम्मत मुस्लिमा में शमूलियत, ये बहुत बड़ा फजल है अल्लाह की तरफ से। तो इसके बाद फिर अल्लाह ने फरमाया जन्नत अदनी यदखुलूनहा, तीनों ग्रोह आखिरकार जन्नत आदम में दाखिल हो जाएंगे। इमाम इब्ने जरीर तबरी ने तफसीर तबरी में और इमाम बैहकी ने अली इब्ने अबी तलहा की एक मोतबर सनद के साथ हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास से ये रिवायत नकल फरमाया, किताब के वारिस ये उम्मत मोहम्मदिया के लोग, अल्लाह ताला उन्हें अपने नाजिल करदा किताबों का वारिस बनाया। उनमें से जो लोग जालिम होंगे अल्लाह उनको बख्श दिया जाएगा। उनके म्याना रो में दूसरा जो तबका होगा उसका एहसान
उसका आसान हिसाब लिया जाएगा। उनके जो सबकत ले जाने वाले लोग होंगे नेकी के मैदान में, वो बगैर हिसाब किताब के जन्नत में जाएंगे। तो इस हदीस से भी मालूम हुआ कि ये तीनों के तीनों ग्रोह जन्नत में जाएंगे। तो उम्मत मुस्लिमा के ये जो तीन ग्रोह हुए वो ईमान और यकीन की बुनियाद पर, सबका ईमान एक जैसा होता तो ये तीन कैटेगरियों में या तीन ग्रोह में उनको तकसीम करने की जरूरत नहीं थी। इस आयत की एक और तफसीर की गई है, लेकिन जो तफसीर अभी आपके सामने मैंने पेश की वही राजे है। बाद मुफस्सिरीन ने इन तीन ग्रोहों से मैं जो पहला ग्रोह है जालिमुल नफ्स, उनको कहा है कि ये काफिर, इनसे मुराद काफिर हैं। और सूरह वाकिया में एक आयत आती है अस्हाबुल यमीन, अस्हाबुल शिमाल और अस्साबिकून, तो तीन तकसीम की गई है उम्मत की वहां पर, उनमें साबिकून और अस्हाबुल यमीन ये जन्नती होंगे, अस्हाबुल शिमाल वो जहन्नमी होंगे। लेकिन यहाँ इस आयत में उसकी तफसीर, जब एक हदीस से सही तफसीर साबित हो गई तो उस इस तरह की तफसीर सूरह वाकिया की आयत को सामने रखकर करने की जरूरत नहीं है। पहले कैफ इस आयत से भी मालूम हुआ कि ईमान में कमी बेशी से, अमाल में कमी बेशी से ईमान में भी कमी बेशी होती है। अल्लाह से हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे और आपको, और भी बहुत सारी आयतें हैं सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 14 قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا, और इसी तरीके से बहुत सारी आयतें मौजूद हैं, लेकिन वक्त की तंगी की वजह से हमारा अगला दर्स इंशाअल्लाह अज़ीज, मैं समझता हूँ कि इतनी आयतें काफ़ी हैं कुरान मजीद के इस मसले को साबित करने के लिए, अगला जो हमारा दर्स होगा अहादीस की रोशनी में ईमान की कमी पेशी के मसले को इंशाअल्लाह साबित करने की कोशिश करेंगे। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने सही अहादीस का एक अंबार दलायल के लिए एक अंबार और लगा दिया है, और बड़े बड़े मुहद्दिसीन ने भी अपने किताबों में इस मसले पर खूब बहस की है। अल्लाह मुझे और आपको सही ईमान अता फरमाए, सही अकीदा नसीब फरमाए। वसल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व जज़ाकुमुल्लाहु खैरा।